अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हेल्थ विद मोहसिन। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मैं हूँ होम्योपैथ डॉक्टर एंड फार्मासिस्ट आपकी खिदमत में हाजिर एक नई वीडियो लेकर। आज की हमारी वीडियो होने वाली है प्रोस्पान के सिरप के हवाले से। वो दोस्त अक्सर मुझे क्वेश्चन करते हैं कि सर कोई अच्छा सा खांसी का सिरप रिकमेंड कर दें। जैसे कि तमाम दोस्त जानते हैं कि खांसी मुख्तलिफ़ किस्म की होती है। एक खुश्क खांसी होती है और दूसरी जो है वो बलगम वाली खांसी होती है। और बगैर चेकअप किए डॉक्टर को कोई भी खांसी का सिरप आपको ऐसे रिकमेंड नहीं कर सकता। लेकिन आज हम जिस सिरप के बारे में बात करने वाले हैं ये वो सिरप है जो विदाउट डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन आप बगैर डॉक्टर के चेकअप किए आप यूज़ कर सकते हैं। ये कौन सा सिरप है, प्रोस्पान के क्या-क्या फ़ायदे हैं, इसमें कौन सा केमिकल मौजूद है, क्या शुगर वाले मरीज़ इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, क्या वो दोस्त जो जिनको एलर्जी है अल्कोहल से या उसने ड्राइविंग करनी है, क्या उसको बहुत ज़्यादा सीवियर कफ़ है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। क्या इसमें कोई फ्लेवर है, क्या कड़वा सिरप तो नहीं है, इसको किन अफ़राद के लिए मुफ़ीद करार दे दिया गया है। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि प्रोस्पान सिरप पाकिस्तान में जब बहुत ज़्यादा मकबूल है, बहुत अच्छे प्रोफ़ेसर और डॉक्टर जो इसकी तरफ हर्बल की तरफ आ रहे हैं, तो इसके क्या रीज़न है? क्यों ज़्यादातर इस लीफ से बना हुआ जो सिरप होता है, आईवी लीफ से, ये क्यों ज़्यादा रिकमेंड किया जाता है? तो हम इस सिरप के आज का आपको फ़ायदे बताऊँगा, इसके साइड इफ़ेक्ट बताऊँगा, इन पे ये भी बताऊँगा इसको कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है और इससे जो है वो अच्छा रिज़ल्ट भी लिया जा सकता है। तो चलते हैं वीडियो के अच्छा मकसद तरफ। वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों छोटी सी गुजारिश है कि मेरे चैनल हेल्थ विद मोहसिन को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नए आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको प्रोस्पान का ओवरव्यू बता दूं, इनका इंट्रोडक्शन बता दूं। तो ये प्रोस्पान सिरप जो एक मल्टीनेशनल कंपनी ने इसको बनाया है। जैसे कि आप भी देख सकते हैं इसको रूट हेल्थ का ये सिरप है। अगर हम इसके केमिकल इंग्रेडिएंट की बात की जाए तो इसमें किसी किस्म का कोई केमिकल ऐड नहीं किया गया जो कि सेहत के लिए नुकसानदेह होता है। आप इसको बच्चों और बड़ों और शुगर जो मरीज़ हैं वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। केमिकल से मुराद ये है कि इसमें किसी की कोई भी ऐसा केमिकल नहीं है जो कि लेबॉर्ट्री में तैयार किया है। इसमें जस्ट एक ऐसा लीफ ऐड किया गया है सिरप में जिसको आईवी लीफ कहते हैं। ये ज़्यादातर यूरोप कंट्री में ये होता है। एक ये कह लें कि एक ट्रीज़ होता है उसके इस पत्ते से बनाया गया है। क्योंकि इसके पत्ते के अंदर जो ये लीफ है इसके अंदर जो है वो सैपोनिन होते हैं। सैपोनिन का मुख्तलिफ रोल होता है हमारी बॉडी में। ये जो होते हैं ये एक ब्रोंकोडायलेटर के तौर पे भी काम करता है, एंटी स्पाज़मोडिक के तौर पे भी काम करते हैं और इसके अलावा जो है त इसको म्यूकुलेटर भी कहा जाता है। सबसे पहले आपको बता दूँ कि म्यूकुलेटर वो होता है जो कि हमारे साँस की नली में जो कि रेशा जमा हुआ होता है उसको निकालता है। ब्रोंकोडायलेटर वो होता है जो कि हमारी साँस की नालियों जो कि कंजेस्ट हों या रेशे से पुर हों तो उसको डायलेट करता है, साँस की नालियों को खोलता है। तो इसके अलावा दोस्तों आपको एनेस्पाज़मोटिक का मतलब ये होता है या किसी भी वजह से या मौसम की वजह से या निमोनिया की वजह से जो आपकी साँस की नालियाँ जो है ये सिकुड़ गई हैं या साँस की नालियाँ तंग हैं या आपको साँस लेने से दुश्वारी आती है या साँस लेने से आपको जो है खड़खड़ाहट फ़ील होती है, तो उस सूरत को कहते हैं हम कि इसको जो है वो इमिकुलेटर दिया जाए या स्पाज़मोटिक दिया जाए या साँस की नाली में अगर पेन वगैरह हो या ऐसे कह लें कि साँस की नाली में तंगी हो, तो उसको रिलीफ़ देने के लिए भी पेन की सूरत में भी एंटीस्पाज़म हम यूज़ करते हैं। तो ये वाला जो सूरत हाल है ये इस सिरप से भी ठीक किया जा सकता है। अब हम बात करते हैं जो आईवी लीफ सिरप है ये कितना मकबूल साबित होता है और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। और फ़ायदे के बारे में सबसे आपको बात करूँ, अगर आप कहेंगे कि कोई अच्छा सा ऐसा सिरप हो जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो और हर किस्म की खांसी के लिए मुफ़ीद हो, तो मैं एज़ ए फार्मासिस्ट आपको रिकमेंड करूँगा कि आप प्रोस्पान सिरप का इस्तेमाल करें। इसी साल्ट में ये थोड़ा-सा कॉस्टली होता है या इसी जो है वो साल्ट में कोई और कंपनी का भी ले सकते हैं जैसे हेलिक्सा भी आजकल जो है वो बहुत फ़ेमस है पाकिस्तान में, वो भी ले सकते हैं, थोड़ा-सा इससे कम कॉस्टली होता है लेकिन फंक्शन दोनों का सेम होता है। तो प्रोस्पान का ये एक फ़ायदा है दोस्तों, इसको शुगर वाले मरीज़ भी ईज़िली इस्तेमाल कर सकते हैं, उनकी शुगर पे कोई इफ़ेक्ट नहीं होता क्योंकि आप जानते हैं कि मोस्टली सिरप जो हैं वो अल्कोहल होते हैं और उसमें जो है वो फ्लेवर डाला जाता है। इसमें किसी किस्म का कोई कलर नहीं है, फ्लेवर नहीं है और ये शुगर और अल्कोहल 100% फ्री है। तो इसको बगैर किसी डॉक्टर को कंसल्ट किए बगैर किसी नुकसान से बचने के लिए जो है आप जो है वो इससे जो है वो इसको यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें ये होता है कि मौसम जैसे ही चेंज होता है तो घर में जो है अमूमन हमारे बुज़ुर्गों को, बड़ों को और बच्चों को खाँसी की शिकायत शुरू हो जाती है। तो खाँसी के मुख्तलिफ सिरप मार्केट में जो ट्रेंडिंग पे हैं जैसे एसीफाइल, पल्मोनल, हेड्रल, ये पी का जो है वो बजाय कि उससे फ़ायदा उससे काफ़ी नुकसान हो जाता है।
تو میں آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گا، اگر آپ کو اس طرح کا معاملہ ہے یا گھر میں آپ کے بزرگ ہیں، آپ کے ابو جان یا دادا جان ہیں، ان کو کھانسی یا چیسٹ میں انفیکشن ہے، چیسٹ میں جکڑن ہے، کھانسی بغلوں والی ریشے والی زیادہ آتی ہے، تو آپ یہ گھر میں جو ایک پروسپان سیرپ یا ہیلکزا یا اسی کا کوئی اچھی فارمولا والا آئی ویلیف والا سیرپ سے بنا اچھی کمپنی کا جو وہ گھر میں لازمی رکھیں، تاکہ وداؤٹ سائڈ افیکٹ ہو اور اس سے آپ ریلیف لے سکتے ہیں۔ تو اس سے جو ہے وہ بار بار کھانسی کی اریٹیشن ہوتی ہے، سانس میں تنگی ہوتا ہے، کہ اس استعمال سے جو آپ ایزیلی سانس بھی لے سکتے ہیں اور آپ کا بغلم ریشہ بھی ختم کرتا ہے اور کھانسی سے آپ کو 100% جو ہے وہ ریلیف دیتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں دوستوں اس کی قیمت جیسے کہ پاکستان میں ابھی یہ 660 روپے آپ کو ملے گا، یہ کیونکہ 120 ml کا ہوتا ہے تو یہ 660 روپے کا ابھی ان کی جو ہے قیمت جو انکریز ہوئی ہے، کیونکہ یہ پاکستان میں بہت زیادہ جو ہے وہ مقبول ہو چکا ہے۔ تو اب ہم بات کریں دوستوں اس کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ استعمال کا طریقہ آپ کو بتا دوں، یہاں پر بھی آپ کو مینشن کیا گیا ہے، اگر بچے کی عمر جو ہے وہ 5 سے 6 سال سے کم عمر بچہ ہے تو اس کو آدھی چمچ صبح دوپہر شام دے سکتے ہیں۔ اگر بچے کی عمر 6 سے 12 سال تک ہے تو اس کو 1 چمچ صبح دوپہر شام بھی دیا جا سکتا ہے۔ یاد رکھیں پروسپان کی سرپ جو ہے وہ اوور ڈوز آپ نے نہیں کرنی۔ اس کے علاوہ 12 سال سے زیادہ عمر بچے کو مطلب کہ 1 چمچ صبح دوپہر شام بھی دیا جا سکتا ہے، اور اگر 12 سال سے زیادہ بڑے ہیں تو اس کو 2 چمچ بھی صبح دوپہر شام دیے جا سکتے ہیں۔ یہ ایک نارمل ڈوز ہے۔ 1 ہفتے تک آپ پروسپان سیرپ استعمال کریں، اگر 1 ہفتے تک اس کو ریلیف نہیں ہوتا پیشنٹ کو تو فوری طور پر اپنے قریبی ڈاکٹر سے جو ہے وہ کنسلٹ لیں۔ ویسے اس کا کسی قسم کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، یہ بہت ہی فیمس اور بہت ہی افیکٹو سیرپ ہے۔ تو یہ تھی معلومات پروسپان کے حوالے سے۔ تو اس کے سائیڈ افیکٹ کی بات کریں دوستوں، اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، اس سے بہت ہی کم لوگوں کو جو ہے متلی اور دل خراب ہونے کی شکایت ہے، وہ بھی بہت ریئر قسم کی۔ تو اس کے لیے فائدہ یہ ہے کہ ڈرائیور حضرات بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں جن نے ڈرائیونگ کرنی ہے، کیونکہ اکثر سیرپ سے نیند آتی ہے، لیکن اس سیرپ سے اس کو کسی قسم کی نیند غنودگی نہیں آنے والی، تو اس کو بغیر ہچکچاہٹ آپ یوز کر سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ دوستوں آپ کو بتاتا ہوں، چلوں انشاءاللہ اگر آپ کو کسی قسم کا کومنٹس کرنا ہے یا کوئی کویشچن پوچھنا ہے تو کومنٹ سیکشن باکس آپ کے لیے اویلیبل ہے، آپ وہاں پر کومنٹ کریں، آپ کو بر وقت اس کا جو ہے وہ مزید گائیڈ لائن دی جائے گی۔ تو چلتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے، تب تک مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔